नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन रिव्यूज़ में आपका स्वागत है। पेश करो हनी कफ सिरप का रिव्यू। हनी कफ सिरप मशहूर कफ सिरप है। ये कम्प्लीटली हर्बल है। ये अल्केम हेल्थ केयर का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है। 100 ml की बोतल में आता है। आकर्षक लेबलिंग में, रिच लुक है, आकर्षक कार्टून में आता है, कलरफुल है। ये बिल्कुल भी नॉसियन नहीं, बिटर नहीं, ईजी टू यूज़ और ईजी टू ट्रैवल है। ये लोगो देखे कैप पे, ये इंडिकेट करेगा कि आपने ओरिजिनल हर्बल हनी कप सिरप खरीदा है। बहुत सस्ता है, इसकी कीमत है सिर्फ 70 रुपीज़। दोस्तों, ये नाम मुझे बहुत पसंद आया। याद रखने में आसान है, कैची है। आप इजीली इस सिरप की डिमांड मेडिकल स्टोर पे कर सकते हैं। सिर्फ बोलना है हनी कप सिरप। ये सभी मेडिकल स्टोर्स में और ऑनलाइन अवेलेबल है। जानते हैं इसका कंपोजिशन। दोस्तों, कंपोजिशन जानने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कीजिए और बेल आइकन को दबाएं, जिससे आने वाली नई वीडियो को नोटिफिकेशन आपको फ्री में मिल सके। यो हनी बेस में बना है। तुलसी, यष्टि, कंटकरी, बनपसा, तालिसपत्र, शुंठी, पिपली, वसाका, शटी, पुदीना और हनी से बना है। इस सिरप की टेस्ट डिलीशियस है, फ्लेवर एक्सीलेंट है। ये गुणकारी कफ सिरप है। ये खांसी के साथ साथ गले में खराश, कॉमन कोल्ड, एलर्जिक कफ के इलाज की बेहतरीन दवा है। फास्ट ऑनसेट ऑफ एक्शन दिखाता है। ये नॉन ड्राउजी फार्मूला है, अल्कोहल फ्री है, कफ से राहत देने में फ़ायदेमंद है। हनी सिरप का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। इसे बच्चों से दूर रखेगा। सिरप टेस्टी और फ्लेवर एक्सीलेंट होने के कारण बच्चे पूरी की पूरी बोतल ख़त्म करने की रिस्क है। मात्रा है बड़ों के लिए सिर्फ 10 ml 2 या 3 बार और बच्चों के लिए 5 ml 2 या 3 बार। इसे भोजन के बाद है। ये सेफ है, इफेक्टिव है। अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।